अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज मेरे पास मौजूद है जी वीवो Y11 मोबाइल। इसकी हम चार्जिंग पोर्ट चेंज करना सीखेंगे बिल्कुल आसान तरीके के साथ। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे गुजारिश करता हूँ कि अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी दबा लें ताकि जो भी हमारी नई वीडियो आए वो आप तक आसानी पहुँच सके। चलते हैं वीडियो की तरफ। मेरे पास वीवो Y11 मोबाइल मौजूद है जिसकी ये चार्जिंग पोर्ट देख सकते हैं कि टूटी पड़ी है। ये आपके सामने ये देख सकते हैं। आज हम इसके चार्जिंग पोर्ट चेंज करेंगे। मैंने बैक उतार लिया है। अब इसके जो पेच हैं वो हम उतार लेंगे सारे। बिल्कुल आराम के साथ आपने फ़ोन को खोलना है, जल्दबाजी नहीं करनी फ़ोन खोलते हुए। अगर आप जल्दबाजी करते हैं तो आपके फ़ोन को नुकसान हो सकता है, जैसे कि इसका स्टिप डैमेज हो जाती है। आपको बैक खोलते हैं फिंगर डैमेज हो जाती हैं। ये बहुत एहतियात के साथ फ़ोन खोलने पड़ते हैं क्योंकि यार ये बहुत नाजुक चीज़ है मोबाइल। अगर आप जल्दबाजी करते हैं कि यार जल्दी बेस डाल के दे दूं तो आप नुकसान कर बैठेंगे। बिल्कुल आसान तरीके के साथ आपने पेज सारे खोलने हैं। बार बार कह रहा हूँ जल्दबाजी नहीं करनी। और फ़ोन लेने से पहले आपने कस्टमर से गारंटी वगैरह ले लेनी है फ़ोन की। अगर आपको बंद दिख गया फ़ोन तो कोई मसला नहीं है, क्योंकि बंद फ़ोन की आपको मिली एक चीज़ बंद है, उसका आपने पहले ही बोल देना भाई जैसे मिली वैसे ही आपको मिल गई। कोई मसला निकल आता है तो। वरना अगर आपने फ़ोन किसी भी कस्टमर से लेना है तो डेट अप्रूवल लाजमी ले लें। अगर उसकी चार्जिंग पोर्ट चेंज कर रहे हैं या कोई और काम कर रहे हैं या अपनी दुकान के बाहर लिख के लगा दें, क्योंकि यार ये एक इलेक्ट्रॉनिक चीज़ है, इसमें कुछ भी हो मसला वगैरह हो सकता है फ़ोन में। मिसाल के तौर पर आप फ़ोन लेते हैं सही ख़राब ही पहले से ही ख़राब लेते हैं तो कस्टमर आप बेस चेंज करनी है या कोई और काम करना है तो उसमें और मसला निकला तो उसकी आपकी ज़िम्मेदारी नहीं होगी। ये देख सकते हैं जी, हमने अब फ़ोन को उतार लिया है, लेकिन इसमें जो चार्जिंग पोर्ट है ना वो और लगी हुई है। ये देख सकते हैं। अब आपने इसे हीट देना है तो ये चार्जिंग पोर्ट उतर जाएगी। ये आपके सामने है, ताकि मैं आपको वीडियो थोड़ी जूम कर रहा हूँ ताकि आपको नज़र सही आए। आपने इसके ऊपर थोड़ी सी पेस्ट लगा देनी है जिससे बेस कोई फ़ोन को नुकसान वगैरह ना करे। ठीक है, उसके बाद आपने बिल्कुल नॉर्मल हीट देनी है और ये चार्जिंग पोर्ट बिल्कुल आसान तरीके से उतर जाएगी। बार बार बोलता हूँ किसी भी काम में यार जल्दबाजी ना किया करें, जल्दबाजी से खुद का ही नुकसान होता है। ये देख सकते हैं जी, हम अब चार्जिंग पोर्ट लगा रहे हैं, उतार रहे हैं सॉरी। हीट आपने 350 पे रखनी है, 360 पे। ये देख सकते हैं ये हमारी चार्जिंग पोर्ट है जो ये उतर गई है। ये देख सकते हैं। अब हम इसे वॉश कर लेते हैं। ये देख सकते हैं। अच्छे तरीके से आपने इसे वॉश करना है। ये देख सकते हैं हमने वॉश कर लिया जी इसे। ये जी हमने अब चार्जिंग पोर्ट ले ली है, इसकी ओरिजिनल जो इसके ऊपर लगती है। इसे हम सोल्ड कर लेते हैं और पॉइंटर को भी सोल्ड करके मैं आपको दिखाता हूँ। ये जी मैंने दोनों साइडों से बेस को भी सोल्ड कर लिया है, पॉइंटों को और चार्जिंग बेस को। अब हम ईंट दे के इसके ऊपर रख देंगे और चार्जिंग पोर्ट लग जाएगी खुद ब खुद ही। मैं आपको इसके ऊपर आपने हीट पहले अच्छे तरीके से दे लेने, फिर बेस आपने रखनी है, लग जाएगी। वीडियो में ऐसे नज़र नहीं आएगा, मैं लगा कर आपको दिखाता हूँ। बहुत आसान काम है, पहले भी मैंने बताया है कि ईंट देकर आप बेस रख देंगे, ऐसे ऊपर ही रखनी है ट्यूज़र से तो बेस लग जाएगी। ठीक है, मैं लगा कर दिखाता हूँ।
ये देखिए जी हमारी चार्जिंग पोर्ट लग गई है और साइडों से नीचे से मैंने सोल्ड कर दी है। और अब हम लगा कर चेक करते हैं कि हमारी चार्जिंग पोर्ट काम कर रही है या नहीं। ये बिल्कुल आसान तरीका है, आप हीट ना भी दे तो वैसे भी बेस ये लग जाती है। अगर एक एक पॉइंट कोई भाई लगाना चाहता है तो ये देख सकते हैं जी हमारा मोबाइल बिल्कुल ठीक चार्जिंग कर रहा है। ये आपके सामने है, मज़ीद ये इधर शो भी करा देगा। बैटरी बिल्कुल इसकी डेड हुई पड़ी है जिसकी वजह से ऐसे आ खड़ा है। ये देख सकते हैं शो करवा रहा है। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो हमारी पसंद आएगी। ऐसी और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को भी दबा लें। अल्लाह हाफिज़।